नमस्कार, मैं हूं अंकित वाइकर और आपका बहुत बहुत स्वागत है जी मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। आज हम बात करने वाले हैं छिंदवाड़ा में हुए कफ सिरप कांड के बारे में। जी हां, कफ सिरप कांड ने पूरे देश में, मध्य प्रदेश में एक हड़कंप मचा दिया था। वहीं अगर बात करें तो छिंदवाड़ा में हुए कफ सिरप कांड में 20 से ज्यादा बच्चों ने अपनी जान गंवा दी थी। वहीं इस पर जो कफ सिरप श्रीसंत कंपनी थी, जो ये दवाई बना रही थी, उसके मालिक, केमिकल सप्लायर, एमआर और मेडिकल संचालकों की गिरफ्तारी भी हुई थी, जिसमें कल डॉक्टर प्रवीण सोनी, जो कि इसमें मुख्य आरोपी है, उनकी पत्नी ज्योति सोनी को सुप्रीम कोर्ट से कल जमानत दे दी गई। जी हां, इनकी गिरफ्तारी जो है वो 3 नवंबर 2025 को हुई थी। लगभग 9 महीने बीत जाने के बाद सुप्रीम कोर्ट से इन्हें जमानत दे दी गई। आपको बता दें कि ज्योति सोनी के ऊपर साक्ष्यों में हेराफेरी करने, उन्हें बिगाड़ने जैसे आरोप लगाए गए थे। अब इसकी जो है जांच जारी है। 10 अगस्त से अदालती कार्रवाई जो है की जाएगी। आपको बता दें कि छिंदवाड़ा में कफ सिरप कांड ने काफी हलचल मचाई थी, जिसके बाद सरकार को भी सामने आकर जवाब देना पड़ा था। कई गिरफ्तारी भी हुई, कई बच्चों की मौतें भी हुई। अब देखना यह होगा कि कितने लोगों की और गिरफ्तारी इसमें अभी बाकी है। कफ सिरप कांड में अभी तक 11 से 12 लोगों की गिरफ्तारी हुई है। इसमें 2 एमआर भी हैं जिनकी जमानत पहले हो चुकी है। अब आगे जब 10 अगस्त से इसकी अदालती कार्रवाई शुरू होगी, तो क्या इसमें निकल कर आता है। एसआईटी की जो टीम बनाई गई थी, उनने जो रिपोर्ट सबमिट करी है, उसके बाद अब अदालत क्या फैसला सुनाती है और कितने दोषियों को इसमें सजा होती है।